हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू सरकारी नौकरी वाले बाबा। आई एम धनंजय। DSSB की पोस्ट कोड 17/21 और 13/20 की आपकी एग्ज़ाम डेट आपकी आउट हो चुकी है। यहाँ पर सबसे पहले आपका लिखा हुआ है कि ये 8 तारीख का नोटिस है और इसमें लिखा हुआ है कि कंडक्शन ऑफ स्किल टेस्ट पर्सनल असिस्टेंट का और जूनियर क्लर्क का आपका डेट यहाँ पे आपकी दी गई है। अब यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं कि पर्सनल असिस्टेंट में आपकी कई सारी आपकी अलग अलग डेट्स आपको दी गई हैं, जिनमें आपका 24 अप्रैल से आपके स्टार्ट है, 24 को, फिर आपको 30 को, फिर 1 मई को, फिर 7 मई को, फिर 8 मई को, और आपका फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में आपका होगा 9 से 9:30 के बीच आपका रिपोर्टिंग टाइम रहेगा। यहाँ 12:30 से आपका 12 से 12:30 के बीच रहेगा। 10 बजे आपका फाइनल एग्जाम आपका स्किल टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपका सेकंड शिफ्ट में आपका 1 बजे आपका स्टार्ट हो जाएगा। इस तरीके से आपका जो शेड्यूल है वो आपका रहेगा और टोटल आपका 18 मई तक आपके जो है वो आपके शेड्यूल्ड हैं। और यहाँ पर जो आपकी डेट्स हैं वो आपकी सैटरडे और संडे में आपके जो स्किल टेस्ट हैं वो आपके शेड्यूल्ड हैं। ठीक है, यहाँ पे पूरा आपको डेट शीट मिल जाएगी। बाकी PDF मैं टेलीग्राम ग्रुप में मैं डाल दूंगा, तो वो PDF देखना बिल्कुल भी मत भूलें। बाकी अगर हम बात करें जूनियर क्लर्क की, तो जूनियर क्लर्क आपका 18 से स्टार्ट है, जब से आपके पर्सनल असिस्टेंट के आपके ख़त्म है। ठीक है, फिर यहाँ पर भी आपका जो है वो सेकंड और थर्ड शिफ्ट में होगा। इसका जो रिपोर्टिंग टाइम है सेकंड शिफ्ट का वो 11:30 से 12 बजे के बीच होगा और 12:30 पे आपका स्टार्ट होगा। थर्ड शिफ्ट में आपका 2 से 2:30 के बीच आपका रिपोर्टिंग टाइम रहेगा। 3 बजे से आपका जो टेस्ट है वो आपका स्टार्ट होगा। फिर 18, 19, 20, 21 और 22, 28 और आपका 29, 4, 5 और फिर आपका 5 तारीख। ठीक है, तो यहाँ तक आपका 18 से लेके 5 तक आपका जो जूनियर क्लर्क का जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वो आपका कहीं ना कहीं आपका कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, स्टार्टिंग में आपका सेकंड और थर्ड शिफ्ट में ही आपका है, इसके बाद आपका फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों शिफ्ट में ही आपका लास्ट में आपका कंडक्ट कराया जाएगा। अब यहाँ पे बताया गया कि पर्सनल असिस्टेंट में आपकी क्या होगी कि 10 मिनट में आपका डिक्टेशन बोली जाएगी 100 वर्ड पर मिनट की, जो कि आपको इंग्लिश वालों के लिए 40 वर्ड पर मिनट और हिंदी में आपको 55 वर्ड पर मिनट में आपको उस तरीके से आपको टाइप करनी होगी। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि जूनियर क्लर्क के लिए यहाँ पे इंग्लिश में आपका 30 वर्ड पर मिनट की और हिंदी में आपकी 25 वर्ड पर मिनट की आपकी टाइपिंग की स्पीड आपकी होनी चाहिए। और आपके जो एडमिट कार्ड्स है वो आपके 18 से 22 की तारीख के बीच में आप अपने एडमिट कार्ड्स जूनियर क्लर्क के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद अगर हम बात करें कि आपका पर्सनल असिस्टेंट के आपके एडमिट कार्ड्स, तो ये आपके एडमिट कार्ड जो है आपके यहाँ पर भी आपके 18 से 22 के बीच ही आपके एडमिट कार्ड जो है वो आपके डाउनलोड होने आपके स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, बाकी अगर कोई भी अपडेट आती है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, आपको यहाँ पर एक एक अपडेट का वीडियो आपको एक एक करके मिलता जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। ओके।